आपके पास ऐसा कोई सपना जरूर होना चाहिए जिसके लिए आपको सुबह जल्दी उठने का इंतजार हो। कमजोर लोग तब रुकते हैं जब वो थक जाते हैं और विजेता लोग तब रुकते हैं जब वो दुनिया की हर चीज को देखती है, मगर उसी आंख के अंदर कुछ चला जाए तो वो उसे नहीं देख पाती। बिल्कुल इसी तरह इंसान दूसरों की गलती देखता है, लेकिन उसे खुद की गलती नजर नहीं आती। जिंदगी में इंसान एक ही बात से अकेला पड़ जाता है। अपनी जिंदगी में इंसान एक ही बात से अकेला पड़ जाता है जब उसके अपने ही उसे गलत समझने लगते हैं। चांद से ज्यादा यकीन मुझे तेरे होने का था, चांद से ज्यादा यकीन मुझे तेरे होने का था। डर मुझे अंधेरे का नहीं, तुझे खोने का था।